तुम्हें पता है, एक दिन मैंने सुना था कि लोग ब्रेड खाने से पहले उस पर जैम लगाते हैं, लेकिन आम लोगों जैसी जिंदगी जीना हमारे नसीब में कहाँ है। पता नहीं मरने से पहले ये कर्जा चुका भी पाऊंगा या नहीं। यार, अगर ऐसे ही चलता रहा तो शायद मैं बिना गर्लफ्रेंड के ही मर जाऊंगा। वैसे भी कौन सी लड़की इस कबाड़ खाने में आना चाहेगी? डेट पर जाने के लिए भी तो पैसा चाहिए ना। पता है, मेरा बस एक ही सपना है कि मरने से पहले किसी लड़की के संतरे दबाने हैं।